कहीं ना कहीं देखिये प्रकाश अम्बेडकर जी और वंचित बहुजन आघाड़ी के बारे में छह तारीख को हम एक साथ बैठ रहे प्रकाश आम्बेडकर जी भी शामिल वंचित बहुजन आघाड़ी कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस शिवसेना हमें चाहते हैं कि चारों मिलकर एक मजबूत आघाड़ी बने महाराष्ट्र में और जो तो देश का संविधान खतरे में डाला है मोदी जी ने लोकतंत्र खतरे में है संसद खतरे में है डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की विचारधारा खतरे में।, तो में, में है जो देश का संविधान खतरे में डाला है मोदी जी ने लोकतंत्र खतरे में है संसद खतरे में है डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की विचारधारा खतरे में है तो प्रकाश आंबेडकर जी ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे ऐसे विचारधारा को ताकत मिले मोदी जी की सरकार डॉक्टर अंबेडकर के विचारधारा को नहीं मानती अंबेडकर जी की विचारधारा दलित शोषित पिछड़े किसान जवान उनके हक के लिए लड़ने वाली उनकी विचारधारा थी लेकिन मोदी लेकिन मोदी जी नहीं कर रहे तो प्रकाश अंबेडकर जी आज हमारे साथ है और संविधान को बचाने के लिए हमारे साथ रहेंगे मायावती जैसा नहीं करेंगे मुझे मालूम है मायावती के ऊपर एक ठप्पा बैठा है कि ये बीजेपी को मदद करती है दलित पिछड़ों को गुमराह करती है ऐसा ठप्पा मायावती जी के ऊपर है और मुझे विश्वास है अंबेडकर के जो वंशज है प्रकाश अंबेडकर जी वो ऐसा कभी नहीं करेंगे वो पूरे दलित पिछड़ों के साथ वंचितों के साथ एक ताकत खड़ी करके महाविकास आघाड़ी के साथ आएंगे और देश के तानाशाह के खिलाफ आवाज उठाएंगे जैसे रहे तुम्सा आंबेडकर मनता है अजु ही संभ्रम निर्माण पवारता सहा मार्च पर्यत प्रकाश आंबेडकर सन्म्निय नेता है वंचित बहुजन आघाड़ी आमचा आणि त्यांचा उत्तम संवाद सुरू आहे प्रत्येकाला आपला पक्ष वाढावा आपल्या कार्यकर्त्यांना उमेदवारी मिळावी यासाठी काही गोष्टी कराव्या लागतात आम्हीही करतो तेही करतात आमच्यामध्ये हुकुमशाही विरुद्ध लढण्याच्या संदर्भात कोणतेही मतभेद नाहीत मग ते माननीय शरद पवार असतील माननीय उद्धव ठाकरे साहेब असतील नाना पटोले असतील किंवा बाळासाहेब थोरात असतील काँग्रेसचे नेते कोणी असतील आमचं सगळ्यात पहिलं ध्येय आहे महाराष्ट्र आणि देश हा हुकुमशाही मुक्त करायचा भारतीय जनता पक्षानं डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची विचारधारा त्यांनी निर्माण केलेलं संविधान हे पायधळीत तुडवण्याचं काम सुरू केलं आहे सगळ्यात आधी संविधान पायधळीत तुडवणाऱ्याचे पाय खाली खेचून त्यांना सरकारमधून खाली खेचलं पाहिजे ही प्रकाश आंबेडकरांची भूमिका आहे आणि त्यासाठी सगळ्यांच्या एकीची वज्रवूट आवश्यक आहे आम्ही उद्या सहा तारखेला एकत्र बसतो आहोत आणि मला खात्री आहे की प्रकाशजी हे राष्ट्रीय प्रवाहात सामील असल्यामुळे ते पूर्णपणे देशाच्या जनमानसाचा अंदाज घेऊन माहिती घेऊन इंडिया आघाडी महाविकास आघाडी यांच्यासोबत राहतील बीजेपी के नेता जैसे हिमांत शर्मा तो ये कह रहे हैं कि 2024 के बाद कांग्रेस पार्टी टुकड़ों टुकड़ों में बट जाएगी और उनका कोई वजूद ही नहीं टुकड़े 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 जमा करके अपने इंडिया बना रहे हैं अगर भारतीय जनता पार्टी में हिम्मत होती तो अपने बुलबतियों को चुनाव लड़ते चार पार ये चार पार का नारा जो आप दे रहे हो ना ये टुकड़े टुकड़े एक साथ कर कर दे रहे हो उसको तोड़ो उसको तोड़ो उसको तोड़ो उसको तोड़ो ये तोड़बाज पार्टी है आ, ये सब तोड़ तोड़ कर पार्टी बना रहे हैं और चार सौ पार का नारा दे रहे हैं जरा उनको बोलिए अपना पार्टी का इतिहास समझ ले आप कांग्रेस से आए हैं आपको कांग्रेस का इतिहास ज्यादा मालूम है बीजेपी को इतिहास समझने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा प्रियंका तो गांधी वाड्रा जो है मुझे मालूम नहीं अगर प्रियंका जी चुनाव इस बार चुनाव लड़ती है देश किसी भी चुनाव क्षेत्र से तो इंडिया गठबंधन को उनका उनका फायदा होगा राहुल जी हो प्रियंका जी हो सोनिया जी ये तीन ऐसे नेता हैं कहाँ से भी चुनाव लड़े वो जीत जाएंगे और उसका फायदा हमारे गठबंधन को जरूर होगा अगर प्रियंका जी दीव दमन से चुनाव लड़ना चाहते हैं तो इनका पार्टी का निर्णय है अगर यूपी से चुनाव लड़ना चाहते उनका पार्टी का निर्णय है लेकिन चुनाव के मैदान में प्रियंका जी उतरेंगे तो उसका फायदा जरूर होगा तो तो है महाराष्ट्र में से किसी का नाम नहीं कल उद्धव ठाकरे साहब ने उस बारे में बात की है कि कृपाशंकर का नाम आ सकता है पवन सिंह का नाम आ सकता है ये सब टेंटेड लोग हैं लेकिन महाराष्ट्र से नितिन गडकरी जी का नाम पहले लिस्ट में नहीं आना ये उनका अपमान है महाराष्ट्र का भी अपमान है वो बहुत ही स्पष्ट वक्ता है बहुत ही प्रामाणिक नेता है तो हम सबको बुरा लगा कि नितिन जी का नाम नहीं है पहले लिस्ट में क्या होगा मुझे मालूम नहीं देख लेंगे